ભરૂચ જિલ્લામાં સતત વરસાદી વાતાવરણ વચ્ચે ઉપરવાસમાં ભારે વરસાદના પગલે કિમ નદી બની છે જે નદીના પૂરના પાણી વાલિયાવાડી માર્ગ ઉપર ફરી વળ્યા છે ડહેલી ગામ નજીક આવેલ ડાયવર્ઝન પર સીઝનના પાંચમી વખત પાણી ફરી વળ્યા હતા જેના કારણે મોડી રાતથી વાહન વ્યવહાર બંધ કરવાની ફરજ પડી હતી તો બીજી તરફ ભારે વાહનો માટે એકમાત્ર વૈકલ્પિક માર્ગ બંધ થતા વાહન ચાલકો અટવાયા હતા જેના પગલે તેઓએ ભારે રોષ ઠાલવ્યો હતો हम भैया अहमदाबाद से आ रहे हैं नागपुर जाना है लेकिन बहुत तकलीफ़ का काम है चौबीस चौबीस घंटे हम लाइन में लगे रहते हैं टोल भी दे रहे हैं और रोड का भी कोई ठिकाना नहीं जहाँ जाओ वहाँ रोड बंद रहता है अभी बताओ हम लोग कहीं से जाएँ किधर से जाएँ कोई, कोई कुछ नहीं कोई किसी से कोई मतलब ही नहीं है दुनिया का ट्रैफिक प्रशासन भी तो देख रहा है ट्रैफिक प्रशासन वाले भी तो रोड से ही आ जा रहे हैं उनको कोई टेंशन है किसी का सारी अर्थव्यवस्था एकदम गाड़ी वालों के लिए एकदम बेकार है ना दाना ना पानी ना खाने का ना कोई सुविधा कुछ भी नहीं है मैं अहमदाबाद से शाम में आठ बजे निकला था अभी इस समय मैं अभी यहाँ पे पहुँचा हूँ रोड में इतने खड्डे हैं और टोल भी दे रहे हैं खड्डे तो इतने हैं जिसकी हद ही जिसकी वजह से गाड़ी गाड़ी का माल भी डैमेज हो रहा है सब कुछ हो रहा है टाइम भी ख़राब हो रहा है हम लोगों का इस जगह पर आए हैं अभी इस जगह पर नदी के पानी की वजह से पुल बह चुका है और कोई सुविधा नहीं है खड़े है अभी तक यहाँ पर कोई सुनवाई नहीं है केमिकल भरा हुआ है खड्डों की वजह से केमिकल ड्रम भी फूट चुका है और उसका क्लेम भी भरना पड़ेगा अभी हमको हर चीज़ सब तरफ से सिर्फ गाड़ी वाला नुकसान पे जाए